अगर आपने सिंगोनियम प्लांट को इंडोर रखा हुआ है तो ये टिप्स आपको प्लांट ग्रो करने में हेल्प करेंगी। याद रखें, इसको इंडोर ऐसी जगह ही प्लेस करें जहां लाइट रहती हो। इंडोर में इसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ मंथ में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र इसके लिए सफिशिएंट है। यह ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट है, इसलिए इसको स्प्रे बॉटल से पानी का स्प्रे ज़रूर करें। और हाँ, सॉइल को पानी अपर सरफेस ड्राई होने के बाद ही दें।